अच्छी कल पता क्या हुआ, मैं फोन रख दी, ठीक है। हेलो। काम करने लगी। हाँ पापा। एक अंकल थे, उसने मेरा हाँ दवाई तो खा ली मैंने। हाँ छुपा दिया। दवाई तो खा ली मैंने। फोन ढूंढ रही हूँ, पाँव में भी हाँ तबीयत खराब हो रही है। मैंने फोन स्विच ऑफ कर रखा था। हाँ बस थोड़ा नज़ला खांसी सा हो रहा था। आज आज दे दो। अच्छी भाई इतनी प्रॉब्लम है तो जाओ ना फिर। अच्छा अच्छा अच्छा। बदतमीजी की याद हो रही है। अरे अरे जस्ट किडिंग। अरे सुनिए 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 सुनिए। अरे सुन तो लो। अरे जस्ट प्रैंक हो रहा है, सामने कैमरा चल रहा है। अरे ये पानी है, इसमें फुवारा है। मैं कोई बीमार नहीं हूँ, ये देखो। प्रैंक को चल रहा है, देखो वो लगा हुआ कैमरा। हाय कर दो एक बार कैमरे पर, कर दो जल्दी करो। आज चल रहा है क्या, मैं दिख ही नहीं रहा। हाँ